अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैर वाफ़ियत से होंगे और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको बेशुमार खुशियाँ अता फरमाए। ये सुज़ुकी मेहरान गाड़ी है 14, 15, 16 मॉडल। इसमें मसला ये आ रहा है कि जब गाड़ी रात को खड़ी करते हैं ना, सुबह के दौरान जो गाड़ी है ना वो लंबी क्रैकिंग के बाद ना सलफ उठाती है। इसका जो क्लच पेंडल है वो प्रेस करके बैठना पड़ता है और रेस भी प्रेस करके बैठनी पड़ती है। जैसे हम इसको क्रैकिंग करवाते हैं तो लंबी क्रैकिंग करने के बाद ना गाड़ी स्टार्ट होती है। गाड़ी जब स्टार्ट होती है तो उस दौरान भी ना ये हंटिंग वाइब्रेशन करती रहती है, ठीक है ना। एक्सीलेटर पेडल दे के ही बैठना पड़ता है। और अभी इस जो गाड़ी को है ना हमने डायग्नोस किया है। जो हमें इसका एरर मिल रहा है ना, नो DTC है। जो इसके एरर हमें मिल रहा है ना वो इसके इंजेक्टरों में मिल रहा है। ये इसके इंजेक्टरों की रीडिंग आप चेक करें। अगर ये इस गाड़ी के इंजेक्टर बिल्कुल ओके होते ना, ये 2 पॉइंट कुछ होता। इसकी जो रीडिंग है ना 3 पॉइंट से कम होती, ठीक है। ये अभी 3.4 मैं आपको इधर से दिखाता हूँ ग्राफ में। ये फ्यूल इंजेक्शन टाइमिंग इधर देख रहे हैं। जैसे ही इसका फ़ैन ऑन होता है ना, जैसे ही फ़ैन ऑन होता है 5.680, ठीक है ना, ये वहाँ तक ना इसकी जो अप रीडिंग है वो चली जाती है। अभी जैसे ये गाड़ी ने अभी मिसिंग की है, ठीक है, अभी हंटिंग की है, जो इसकी रीडिंग है ना ऊपर गई है, ठीक है। अभी फ़ैन जैसे ही ऑन हुआ है ना, आप इसकी रीडिंग चेक करें। ये अभी 39, ठीक है। आगे मैं आपको इंजन की सिचुएशन चेक करवाता हूँ। इंजन जो है ना वो काफ़ी वाइब्रेट हो रहा है और मिसिंग कर रहा है। सुबह के दौरान सिर्फ ये गाड़ी लंबा सल्फ लेती है। अभी थोड़ा मौसम चेंज हो गया ना, मौसम थोड़ा ठंडा हो गया है, उसी की वजह से ना। इंजेक्टर से जो रिटर्न फ्यूल का पाइप जा रहा है ना टैंकी में, उसको हम प्लास के साथ जैसे ही क्लोज करेंगे ना, जो हमारी रीडिंग है वो मतलब कि डाउन होनी चाहिए। हाँ, प्रेस करें पाइप। ये देख रहे हैं 3.0, 2 पॉइंट कुछ आ गई है रीडिंग। अभी हमने वो पाइप जो है ना वो प्रेस किया हुआ है। अभी बाहर में मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। इसकी रीडिंग जो है वो कम हो गई है। छोड़े, अभी रीडिंग ज़्यादा हो जाएगी। गाड़ी ने हंटिंग भी की है, रीडिंग ज़्यादा हो गई। प्रेस करें, ठीक है। 2 पॉइंट कुछ अभी मैं आपको बाहर दिखाता हूँ। पाइप अभी हमने प्रेस किया हुआ है। तो इस एरर को ना हम सॉल्व करते हैं इंशाल्लाह, फिर आपको चेक कराते हैं। एयर क्लीनर जो होता है वो हमने रिमूव कर दिया है। इधर से वायरिंग को एक क्लिप लगा होता है 10 का बोल्ट, वो भी हमने खोल लिया है। ये जो कनेक्टर आप देख रहे हैं ना इंजेक्टरों के, ये भी हमने खोल लिए हैं, ठीक है। और ये वायरिंग हमने रिमूव कर दी है। ये क्या कहते हैं, मैप सेंसर, TP सेंसर, और ये जो आप ग्रिप देख रहे हैं ना 2 वायरों वाला, ये जो है ना ये डिस्ट्रीब्यूटर का है पल्सर का, ठीक है। अभी ये इसके 10 mm के बोल्ट हैं। ये सामने 10 mm के बोल्ट हैं, एक ये एक वो है। इसको ओपन करके, और ये जो पाइप है एक रिटर्न वाला पाइप है, और दूसरा ये इसका मेन पाइप है जो फ्यूल टैंक से आता है। ये पाइप रिमूव करके, और ये वाला जो पाइप है ऊपर से या नीचे से, जहाँ से ये इजीली मतलब कि रिमूव हो जाएगा, वहाँ से रिमूव करके ये बाहर निकाल लेंगे। पहले हम इनको चेक करेंगे, ठीक है। इनको हम चेक करेंगे, अगर ये सही वर्क कर रहे होंगे तो इनको डायरेक्ट अर्थ करंट पल्सिंग दे के ना हम इनको चेक करेंगे WD-40 स्प्रे लगा करना, कि ये क्लोज हैं, वीक हैं या ब्राइट हैं, या बिल्कुल ये डेड हुए पड़े हैं। बिल्कुल डेड तो नहीं हुए पड़े, क्योंकि गाड़ी जो है ना वो हल्की फुल्की मिसिंग कर रही है, चल रही है गाड़ी, ठीक है। चेक करते हैं इंशाल्लाह, फिर आपको अपडेट देते हैं। और इसके जो टाइपट है ना वो भी हम चेक करेंगे लाजमी, ठीक है। ये दोनों चीज़ें, बाकी अल्लाह करम करेगा इंशाल्लाह हमारी गाड़ी जो है ना वो क्लियर हो जाएगी। ये वीडियो हम तभी अपलोड करेंगे 2 से 3 दिन के बाद, ठीक है ना। जब हम ऑनर से पूछेंगे कि आपकी गाड़ी का जो एरर था वो हल हो गया अल्हम्दुलिल्लाह, वो बोलेंगे कि अल्हम्दुलिल्लाह, तो फिर उसके बाद ही ना ये वीडियो हम अपलोड करेंगे। ऐसे नहीं करेंगे। अगर उनकी गाड़ी क्लियर नहीं होगी तो हम उनसे पूछेंगे, गाड़ी क्लियर हो जाएगी तो वीडियो अपलोड करेंगे, गाड़ी क्लियर नहीं होगी तो वीडियो अपलोड नहीं होगी। तो अल्लाह पाक से अच्छे की उम्मीद है, तो इंशाल्लाह 10 mm का बोल्ट है वो हमने ओपन कर लिया। ये वाला कर रहे हैं हम ओपन, ठीक है। गाड़ी थोड़ी अभी वार्म अप है। सुबह के टाइम गाड़ी इसलिए सलफ नहीं उठाती। ये जो इंजेक्टर होते हैं ना, एक क्या कहते हैं, ये वार्म अप नहीं होते,
ठीक है। जैसे इंजेक्टर वार्म अप होते हैं, इनमें पेट्रोल वगैरह जाता है, जैसे वार्म अप फिर गाड़ी स्टार्ट होती है, एक्सेलरेट करके बैठते हैं। जैसे इंजेक्टर वार्म अप होते हैं सही काम करने लग जाते हैं, क्योंकि इनके अंदर बारीक सी वायर होती है ना, जो रेजिस्टेंस बनाती है या जो कुछ भी करती है। तो अभी थोड़ी गाड़ी गर्म है, मैं वीडियो यहाँ पर ना स्टॉप कर रहा हूँ, तो एक हाथ से काम करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, प्लीज़ माइंड ना कीजिएगा। ये इंजेक्टरों की जो सिचुएशन है ना आप देख सकते हैं, ठीक है, फुल क्लॉग्ड है। ये वाला जो इंजेक्टर है हल्का सा गर्म था, ये वाले जो 2 इंजेक्टर है ना ये फुल गर्म थे, ठीक है। ये चेक करें, ये वाला इंजेक्टर जो है ना इसके होल भी क्लोज है। इंजेक्टर है ना क्लीन कर रहे हैं। ये हमने एक देसी जुगाड़ बनाया हुआ है पाइप, ठीक है। ये हमने कनेक्टर लगा दिया, ये प्लस वाली वायर लगी पड़ी है, हल्का हल्का से इसको ऐसे लगाएंगे, ये बोलेगा और ऊपर से ना हम इसको प्रेस करेंगे, ठीक है। इसी तरह से ना हम क्लीन करेंगे तीनों इंजेक्टर। उड़ू थी बोतल नजरे शपक मेरी ना मैं जुत्ती हाँ भाई। इसके हमने क्लीन कर दिए हैं, ठीक है। अभी माशाल्लाह से ओके हैं, ये फिट करते हैं इनको। थ्रॉटल भी हमने इसकी खोली है, थ्रॉटल डर्टी थी ना, जो आरपीएम है ना वो सही नहीं था इसका। गाड़ी अल्हम्दुलिल्लाह हमने ओके कर दी है। सल्फ लगा रहे हैं, अभी लगाएं सल्फ जी। गाड़ी हो गई है स्टार्ट। ये अभी जो थोड़ी रेस है ना, इसकी थ्रॉटल हमने क्लीन की है, और जो इसका आइडल एयर कंट्रोल वाल है ना उसका जो कनेक्टर है ना डिस्कनेक्ट है। जब गाड़ी गर्म होगी इसका फ़ैन 1-2 मरतबा ऑन होकर ऑफ हो जाएगा, फिर इसका कनेक्टर लगाएंगे, गाड़ी जो है ना आरपीएम डाउन कर जाएगी। उस टाइम सही पता लगेगा, इस एडजस्टमेंट जो है ना उस टाइम करेंगे। और अभी ना आपको जो इसके इंजेक्टर हैं वो भी हमने क्लीन किए हैं, अभी आपको ना उसकी रीडिंग चेक कराते हैं। फ़ैन हो गया इसका ऑन। जैसे ही फ़ैन क्लोज होता है ना, आइडल एयर वाल्व कनेक्टर का हम जैसे ही कनेक्ट करेंगे ना गाड़ी स्लो हो जाएगी, चेक कीजिएगा ज़रा। अभी फ़ैन जो इसके है ना वो ऑन है। अभी फ़ैन अभी ऑफ हो गया है, ये लगा रहे हैं कनेक्टर। गाड़ी स्लो हो गई है, सही है, गाड़ी हो गई है स्लो, थोड़ा और स्लो करेंगे। इसके जो पेच है ना वो हम टाइट कर देंगे, ठीक है। इंजेक्शन टाइमिंग है ना जो अब माशाल्लाह से वो 2 पर ना फ्लक्चुएट कर रही है। तो इसके जो हमने फ्यूल इंजेक्टर क्लीन किया है ना, कुछ ना इसमें फ़र्क पड़ गया है। अल्हम्दुलिल्लाह जो हमारी गाड़ी है ना वो अल्हम्दुलिल्लाह क्लियर है। और जैसे ही ओनर हमें 1-2 दिन के बाद बताएंगे ना कि उन्होंने सुबह सल्फ लगाया तो गाड़ी स्टार्ट हो गई है, उसके बाद ही हम ना ये वीडियो अपलोड करेंगे। पहले जो इसकी थी ना वो 3500, 3600, 3800, 3900 और 5000 पर, आप मतलब कि थोड़ा सा पीछे करके वीडियो चेक कर सकते थे, 5000 से अबव थी, ठीक है। अभी जो अल्हम्दुलिल्लाह है ना 3000 और 2000 के दरमियान ना फ्लक्चुएट हो रही है। तो अल्हम्दुलिल्लाह जो गाड़ी है वो ओके है। ये गाड़ी को हमने एक्सेलरेट किया था, इसकी जो रीडिंग है ना 4.344 पर चली गई है, ठीक है। और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें, वीडियो को भी लाइक करें, और जो हमारी वीडियो है ना जो दोस्त इस फील्ड में नए हैं उनके साथ हमारी वीडियो को सदका जारिया समझ कर ना शेयर करें, ताकि वो भी वीडियो देखें, उनके भी इल्म में इजाफा हो। और हमारे चैनल पर आपको बहुत सारी ऐसी वीडियोस मिलेंगी जिनके देखने से आपके इल्म में काफ़ी इजाफा होगा। तो बाकी अल्लाह पाक आपका हामी नासिर। और अल्हम्दुलिल्लाह जो हमारी गाड़ी है ना वो ओके अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है। कभी कभार जो है ना ये फ्लक्चुएट करते हैं। इंजेक्टर इसके जो क्लीन हुए हैं ना तो काफ़ी सारा ना फ़र्क पड़ गया है। जैसे ओनर हमें बताएंगे कि गाड़ी ओके है, फिर इंशाल्लाह हम ये वीडियो अपलोड कर देंगे। अगर वो बताएंगे कि वैसी ही सूरत हाल है, लंबा सलफ लेकर ना गाड़ी स्टार्ट होती है, एक्सीलेटर प्रेस करके बैठना पड़ता है और उधर से क्लच पैडल भी वो प्रेस करके बैठना पड़ता है, तो फिर ये वीडियो है ना बेसूझ जाएगी। तो अल्हम्दुलिल्लाह जो रीडिंग है ना वो 3000 और 2000 के राउंड अबाउट ना फ्लक्चुएट कर रही है अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है।